तुम्हारे संग देखे जो नज़ारे याद आते हैं, मुझे मौसम के अब सारे इशारे याद आते हैं। कभी जो ख्वाब बिखरे देखूं ख्वाहिश की हथेली पर, मुकद्दर के वो सब टूटे सितारे याद आते हैं। मैं जब फुर्सत के लम्हों में तुम्हारे साथ का सोचूं, मुझे दरिया वो कश्ती वो किनारे याद आते हैं। कल रास्ते में गम मिल गया था लग के